मेरा तो ढिड साड़ता, मेरा दो दिन बच्चा बाल पैलियां रोल गया, बाल पैलियां फुल गया, कीड़े चढ़ गए। उसने मेरे पुत्र नूं सजा दित्ती, इन्हें भी इस तरह सजा दित्ती जाए, फिर मैनूं ठंड पै, मैनूं सुकून आवे। उन्हें बाहरों आना, उन्हें मां तो बगैर खाना नहीं खाना, मां तो बगैर सौना नहीं, मां तो बगैर उन्हें बहना नहीं, कि बाहर सुट छड़ा, कि तेल पा के साड़िया, खरे की कुछ किया, तेल पा के अग लगा, अग लाई, जलाता। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुदीर खान और आप देख रहे हैं तस्वीर मीडिया। इस वक्त जिस घर में मैं मौजूद हूं, यहां पे 18 साल का नौजवान जिसकी आज घर में शादी थी, जिसका ये शेरवानी है, ये उसका शादी का ड्रेस था, ये सारे कपड़े हैं, ये कुल्ला वो है जो उस नौजवान ने आज के रोज़ पहनना था, और आज के रोज़ पहनने के बाद उसकी बारात जानी थी। बारात जाने से पहले उसको बेदर्दी के साथ किस तरीके से मियाँ बीवी ने मिलकर कत्ल किया, दिल दहला देने वाली कहानी आपको सुनाएंगे उनकी फैमिली की ज़ुबानी। आइए हमारे साथ। डिलीवरी बॉय का काम करता था रईस जो था, और वालदा से ये पूछते हैं शादी की कितनी तैयारी हो चुकी थी, मुकम्मल सी शादी मुकम्मल तैयारी की थी, सारी होनी है, सारी मेरीयां पहना बिल्कुल मुकम्मल तैयारी, अस तो खुशियां बड़ियां करनियां सब बच्चे दी, छड़ियां पुचल करी आ जाईयां पहना, अपनी मर्जी दा सारा कुछ ने कीता। चल भाई को चल दो चल आ गया, फिर असि जा जी की कहंदे की होना चाहिए मुल्ज़मान ने, देना होना चाहिए जिस तरह मेरे पुत्र नु सजा दित्ती, इन्हें भी इसे तरह सजा दित्ती जाए, फिर मैनूं ठंड पै, मैनूं सुकून आवे, जिवें मेरे बच्चे दा नाल लेना, हालत भैड़ी कीती, बेगनाया मारिया, सो इस तरह इन्हें भी मारन, तो फिर मैनूं सुकून आंदा, सानूं न्याय चाहीदा। खातून ने खुद घर बुलाया, हाँ जी बिल्कुल घर बुला के इन्हें सारा कुछ किया, पर गलाया अल्लाह जाने की कुछ किया बच्चे दे नाल, मेरा बच्चा इस है ही नहीं सी, अल्लाह जाने उस औरत ने की कर छड़िया, समझ नहीं आई। जे वो कोई बच्चे दे विच वैल हुंदा, वो अपनी मर्जी दी ना शादी कराउंदा, अपनी मर्जी दसदा सानूं आंदा कि माँ जी मैं नहीं शादी करानी, मैं इत्थे करानी जां मेरे पसंद दी, जां किसे कोई गल नहीं आई बिल्कुल। इस औरत ने पल्ला जाने ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਵੈਰ ਲਾਉਣਾ ਸੀ, ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਵੈਰ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ, ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿਹੜੀ, ਇਹਨੇ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਉਤਰੀ ਨੇ ਖਰੀਦੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਮਰਵਾ ਛੱਡਿਆ, ਸਰਕਾਰ ਸੱਦ ਕੇ ਮਰਵਾਇਆ ਸੀ, ਬਾਣੇ ਨਾ ਸੱਦਿਆ ਸੀ, ਬਾਣੇ ਨਾ ਸੱਦਿਆ, ਬਾਣੇ ਸੇ ਘਰ ਮੇ ਬੁਲਾਇਆ, ਔਰ ਖਾਮਦ ਉਸਕਾ ਆਲਰੇਡੀ ਘਰ ਮੇ ਮੌਜੂਦ ਥਾ, ਖਾਮਦ ਕੇ ਹੋਤੇ ਹੋਏ ਬੁਲਾ ਕੇ ਮਾਰਾ ਗਿਆ, ਸਾਰੇ ਅੰਤਰੇ ਮੌਜੂਦ ਸਨ, ਖਰੇ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਪੈ ਨੇ, ਇੱਕ ਦੋ ਕੋਲੋਂ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕਾਬੂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਉਣਾ, ਬੇਟਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜਿਸ ਨਾਲ ਬੇਟਾ, ਕਿ ਉਹਨੇ ਆਇਆ ਨਾ ਫਿਰ ਆਇਆ ਨਾ ਦੇਖ ਲੱਗਾ, ਚੱਲ ਜਾ ਫਿਰ ਨਾਲ ਯਾਰ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਾਗ ਲੱਗਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਟੈਕਮ ਡਾਕਾ ਟਾਈਮ ਆ ਜਿਹੜੇ ਟਾਵਾ ਵਾਲਾ, ਉਹਨਾਂ ਡਾਵਰ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ 1000 ਰੁਪਏ ਆਉਂਦਾ ਚੱਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਉਹ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਅਸੀਂ ਬਚਾ ਜਾਂਦੇ ਨਾਲ, ਇਹ ਬਰਕਾਨ ਅੰਦਰ ਸੋਚੋ ਰਾਗ ਬਣ, ਉਹ ਰਾਗ ਰਾ ਬੱਟਾ ਟਾਣ ਜੱਟਾ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਕਿਹੜਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਰਿਆ, ਮਾਰਿਆ ਬੜਾ ਬੇਦਰਦੀ ਨਾਲ ਮਾਰਿਆ, ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਨਾ ਆਇਆ, ਕਿਤੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਘੁੱਟ ਤੋਂ ਵੀ ਤਰਸਦਾ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਗਿਆ, ਜਿਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀ, ਅੱਲਾ ਇਹਦਾ ਨਾ ਕਰੇ, ਮੈਂ ਰਾਤ ਦਿਨ ਦੁਆਵਾਂ ਦੇਣੀ, ਰਾਤ ਦਿਨ ਮੈਂ ਦੁਆਵਾਂ ਦੇਵਾਂਗੀ, ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੀ ਦੁਆ ਦੇਵਾਂਗੀ, ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਬੇਗੁਨਾਹ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਅਤੇ ਰੋਲ ਕੇ ਮਰਿਆ, ਇਹ ਵੀ ਅੱਲਾ ਕਰਕੇ ਰੋਲ ਕੇ ਮਰਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਕੀੜੇ ਪੈਣ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਦੁਆ ਕਰਾਂਗੀ, ਬੜੇ ਬੇਦਰਦੀ ਨਾਲ ਮਾਰਿਆ, ਕਿਸੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ, ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਇਨਸਾਫ਼ ਦਿਲਵਾਏਗੀ, ਕੈਫੇ ਕਿਰਦਾਰ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚਾਏਗੀ, ਕਰੇਗੀ ਪੁਲਿਸ ਵੀ ਇਨਸਾਫ ਕਰੇਗੀ, ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਵੀ ਕਰੇਗਾ, ਅੱਲਾ ਵੀ ਕਰੇਗਾ, ਇਹ ਵੀ ਕਰਨਗੇ, ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੀਦਾ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਅੱਗੇ ਦੁਆ ਕਰਨੇ, ਅੱਲਾ ਵੀ ਕਰੇਗਾ, ਪੁਲਿਸ ਵੀ ਕਰੇਗੀ, ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੀਦਾ। ਬੱਚੇ ਮੇਰਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ 5 ਬੇਟੀਆਂ ਨੇ, 4 ਬੇਟੇ ਨੇ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਲਾਡਾ, ਲਾਡਾ ਬੜਾ ਲਾਡਾ ਸੀ, ਜਿਗਰ ਕੋ ਆਪਸੇ ਛੀਨ, ਬੜਾ ਲਾਡਾ ਸੀ ਪੁੱਤਰ, ਉਹਨੇ ਬਾਹਰੋਂ ਆਉਣਾ, ਉਹਨੇ ਮਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ, ਮਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਸੌਣਾ ਨਹੀਂ, ਮਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਉਹਨੇ ਬਹਿਣਾ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀ ਉਹਨੇ ਮਗਰ ਜਾਣਾ, ਮਾਮਾ ਜੀ ਘਰ ਆਵੋ, ਅੱਜ 22-23 ਦਿਨ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਈ, ਵੇਖ ਵੇਖ ਕੇ ਪੁੱਤਰ ਲੱਭਦਾ ਨਹੀਂ, ਨਜ਼ਰ ਤਪਾਸੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਮੈਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਗੁਜ਼ਾਰਾਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਰਾਤ ਦਿਨ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਚਾਚਾਂ ਗਰ ਤਾਕਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ, ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਕਿ ਬਾ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਘਰ ਆਉਂਦੇ, ਅਤੇ ਮਾਂ ਯਾਰ ਮਾਂ ਜੀ ਆਓ, ਮੈਂ ਜਾਵਾ ਰੱਖਣਾ, ਮਾਂ ਨੇ ਅੰਡਲਾ ਰੋਟਲਾ ਮਾਂ ਕਰਾਂਗਾ, ਮਾਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਯਾਰ, ਜਿਹੜੀ ਨਾਚ ਨਸਲ ਹੋਣੀ ਅਤੇ ਸੱਚ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੋਣੀ, ਮੇਰੇ ਚਾਹ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਮੇਰੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਗਈਆਂ, ਇਸ ਔਰਤ ਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਘਰ ਕੀ ਛੱਡਿਆ, ਇਹਨੇ ਘਰ ਸੱਦ ਕੇ ਵਰਗ ਲਾਇਆ, ਅੱਲਾ ਜਾਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਸੋ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਇਲਮ ਹੈ ਸੀ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਬੁਲਾ, ਇਹ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਦਾ ਮਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰੀ ਔਲਾਦ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਹੈ, ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਬਹੁਤ ਨੇਕ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਐਸੀ ਵਿਕਾਰੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਘਰ ਆਖਣਾ, ਮਾਮਾ ਜੀ ਅੱਜ ਮੈਂ ਗਲਤੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ, ਕੋਈ ਲੜਾਈ ਕੋਈ ਕੁਛ ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ, ਆਖਾਂ ਨਾ ਬੇਟੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਐਸੀ ਵਿਕਾਰੀ ਲੜਾਈ ਲੜੂਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ, ਸਾਰੇ ਪੂਰੇ ਮੁਹੱਲੇ ਨੇ ਗਵਾਹੀ ਦਿੱਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਬੱਚਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕੋਈ ਐਸੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹਨੇ ਮੇਰੇ ਸੌਰਤ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਬੇਗਨਾਹ ਮਾਰਿਆ,
कि बार सुट छड़ा कि तेल पा के साड़िया खरे की कुछ किया तेल पा के अग लगा अग लाई जलाता असं तो मूँह ही नहीं वेख सके असं कदों मूँह तेजाब पा के सारे साड़ दिता पहले मारे मारन तो बाद हाथ पिछा बन्ने पैर लत्त बन्ने फिर उत्ते अपने कि शह मारी डिग पिया दंद टुट गए हड्डी टुट गई फिर बेचारे उत्ते मार दे फिर मूँह च पता कि शह पे मूँह अड्डे मूँह पाँद ही नहीं होया अल्लाह जाने कि शह बच्चे पाई मूँह अड्डे बाजना बाहर निकलिया मुड़के जलाता फिर सुट कैन पैरों से सुट कैन घर भी नहीं रखे दिन बाद डेड बॉडी सानू दो दिन बाद मिले अस लभ लभ पागल हो गए तो फिर सानू मिले ज़्यादा कीड़े जड़े फुलिया पे ला मेरी तो वास्ता या अल्लाह माफ करी एहोजी मौत किसा ना आवे हुण इहनू एहोजी मौत आ गई तो मैनू सुकून आ गया मैनू ठंड पैगी जिवें मेरे पुत्र नाल कीता सी मैं वेख्या असी सन मूँह ही नहीं विखाया मूँह वेखण वाला नहीं सी रह गया बहुत पहचाने नहीं पछाणिया गया तौबा मेरी इस तरह तौबा मेरी यार कोई इस तरह बंदा फिर भी थोड़ा बहुत खुदा का तरस खाने तो खुदा का तरस नहीं खाता इन्हें को आ भी ये बंदे ने हर कि जीव में पै के तेन मारिया से वह तो एक दौ को हाथ तगड़ा ही दौ को एक तगड़ा से बिल्कुल हाँ दो को नहीं सिले हर कि यार सदे सद कि को मरवाया बगैरती ने कुत्ती ने कि को मरवाया सो मेरा तो ढिड साड़ता मेरा दो दिन बच्चा बाल पैलियाँ रोल गया बाल पैलियाँ फुल गया कीड़े चढ़ गए उत्तों जलाता पछाने वह चेहरा गवाता साड़ चढ़ा तेजाब सुट गया पता नहीं तेल पाया पता तेजाब पाया वो तो सिर्फ इन्ने का हाथ नजर आया जहाँ इन्ने का पाँव नजर आया बाकी कुछ भी नहीं नजर आया कपड़े भी साड़ गए सारा कुछ साड़ता ऐसी जलाल खुदा का खौफ ना आया होना नहीं मेरे बच्चे रोंदे मैंने छिड़ा अस तेरे बच्चे रोंदे तेन तेन शर्म ना आई है तीन आंधी मेरे तीन बच्चे आंधी मेरे तीन तेरे तीन बच्चे तो तेन शर्म ना आई तेन बगैर ते हया ना आया है तो मैं मेरा बेटे ने इस तरह करवाया मैं किमें मेरा दिल गुजरता पिया तू अपने तिना रोनी मैं एक रोनी ये काम ही ना कर दी अकलवंद पादियाँ तो आदि मैं जी माँ का मनवा नहीं माँ का की माँ मर जाएगी है मैंने तो मार छड़िया आपने सारी बात सुनी है जो रईस नामी डिलीवरी बॉय था उसको किस बेदर्दी के साथ खतून ने अपने घर में बुलाया और घर में बुला के अपनी प्लान अपने खावंद और कुछ नामलूम अफराद को घर में पहले से मौजूद थे बकौल वालदा के और उनको मेरे बेटे को बेदर्दी के साथ इनका कहना है कि मारा गया और उसको मारने के बाद उसको जला दिया गया तेजाब फेंक के और मारने के बाद जो है पैलियों में फेंक दिया गया तीसरे रोज़ जो है वो डेड बॉडी मिली जो कि पहचानी भी नहीं गई अपनी जो वालदा है उनकी जो शादी की तैयारियां कर रही थी उनकी खुशियों की तैयारियां कर रही थी वो उनको अपने बेटे की शक्ल भी देखना नसीब नहीं हुई इस माशरे में ऐसे लोगों को दरिंदों को कैफे किरदार तक पहुँचाना चाहिए हमारी अदलिया को भी चाहिए कि ऐसे मुलजमान को कैफे किरदार तक पहुँचाएँ ताकि आवाम को इंसाफ मिल सके इसी के साथ अपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त अल्लाह ने कहा।